ये चार्जर आया हुआ है 60 वोल्ट का, ओके, जिसका आउटपुट वोल्टेज है 67.2 वोल्ट और आउटपुट करंट है 5 एम्पियर, ठीक है। ये चार्जर को मैं ऑन कर रहा हूँ, सीरीज लैम्प पे ले रहा हूँ, ओके। ये थोड़ा सा अलग प्रॉब्लम था इसलिए मैं इस पर वीडियो बना रहा हूँ। सीरीज लैम्प ऑन हुआ मतलब इनपुट ओके। अब ये साउंड सुनो, ओके, मैं बंद कर रहा हूँ। अब ये आपको साउंड सुनाई दे रहा होगा, टक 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 टक। क्यों? अब ये प्रॉब्लम कब आता है? जब आउटपुट साइड में शॉर्ट होता है, ओके। जब आउटपुट साइड में शॉर्टिंग होता है, मतलब डायरेक्टली आपका प्लस और माइनस, आउटपुट का जो भी प्लस और माइनस है वो डायरेक्ट जब शॉर्ट होता है तब ये प्रॉब्लम क्रिएट होता है, ओके। तो हम इसे ओपन करेंगे और रिपेयर करेंगे, ठीक है, ओके। तब तक मैं वीडियो पॉज कर रहा हूँ, ठीक है। चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर पसंद आएगा तो एंड ऑफ द टाइम एक थम्स अप बटन, एक लाइक करके जाइए, ओके। उसके बाद अब देखो मैंने इस बोर्ड को चेक किया, ओके, कि पहले ये जो डायोड है 2040 सिटी वाला, ओके, 2040 सिटी, ओके, ये डायोड मुझे शॉर्ट लगा, बट मैंने ओपन करके निकाल के चेक किया तो ये शॉर्ट नहीं है, ओके। फिर दूसरा फॉल्ट यहाँ पे दिख रहा है, ये डायोड यहाँ पे जो है 6 एम्पियर का जो डायोड दिख रहा होगा आपको, ओके। मैं निकालता हूँ बाहर फिर दिखाता हूँ। ये वाला, ये जो 6 एम्पियर का डायोड है वो शॉर्ट हो सकता है क्योंकि यहाँ पे जो डीसी वोल्टेज है वो डायरेक्ट शॉर्ट हो रहा है, ओके। उस कंडीशन में देखो कैपेसिटर फूगा नहीं है तो इस पर हम डाउट नहीं कर सकते कि ये कैपेसिटर शॉर्ट हो सकता है, ठीक है। तो डाउटफुल क्या है? ये डायोड और ये डायोड, ओके। इसका अलावा कोई और डाउटफुल सेक्शन मुझे दिख नहीं रहा है तो मैं इस डायोड को निकालता हूँ, देखते शॉर्टिंग क्लियर होता है या नहीं होता है, ओके। दिखा देता हूँ मैं आपको मल्टीमीटर पे, ये देखो शॉर्ट हो रहा है, देखो एनोड एंड कैथोड, ठीक है। डायोड का सेंटर कैथोड है और साइड का जो है वो एनोड है, मतलब जो रेड वाला लगाया मैंने वो प्लस है आपका और जो ब्लैक वाला जिस जगह पे लगा वो आपका माइनस है, ठीक है। और देखो शॉर्टिंग शो कर रहा है रेड, आपको आवाज़ आ रहा होगा डायरेक्टली मल्टीमीटर पे, देखो यहाँ पे 0 0 शो कर रहा है मल्टीमीटर पे, ठीक है। अब मैं वो निकालता हूँ फिर मैं वीडियो रिज्यूम करता हूँ। अब देखो मैंने ये डायोड निकाला है, ओके। तो अब मैं एक हाथ से कैसे चेक करूँ? देखो लगाया मैंने, यहाँ पे शॉर्ट हो रहा है, ओके। अब देखो यहाँ पे मैंने ये डायोड निकाला, अब देखो यहाँ पे कोई शॉर्टिंग नहीं है, ठीक है। यहाँ पे प्रॉपर डायोड शो कर रहा है और लास्ट में देखा था आपने यहाँ पे शॉर्ट शो कर रहा था, ठीक है। अब ये जो है 6 एम्पियर का डायोड है ये हमारा ख़राब है, ओके। और दूसरा इसमें ख़राब मुझे मिला ये फ्यूज़, ओके। ये आउटपुट फ्यूज़ है, आपको दिख रहा होगा इसमें, ओके। फ्यूज़ जल चुका है, ओके। हाँ, ये दो प्रॉब्लम मिले हमें, हमने इसे शॉर्ट आउट किया और फिट करते फिर ट्रायल लेते फिर चेक करते कैसा रिस्पॉन्स आता है, ठीक है। ये कंपोनेंट जो डायोड था 6 एम्पियर का वो हमने डाला, ओके। ये डायोड ओके था और जो फ्यूज़ गया था वो हमने डाल दिया, ओके। अब ट्रायल लेते हैं। इस कंडीशन में मैं कभी ट्रायल नहीं लेता, मैं इसको प्रॉपर पैक करता हूँ फिर ट्रायल लेता हूँ, ठीक है, ठीक है। मैंने स्क्रू 4 स्क्रू लगा लिए हैं, ओके। देख लो फ्यूज़ और हमने नया डायोड डाला था, ठीक है। अब मैं इसे ऑन करता हूँ, हम ऑन कर रहे हैं, ठीक है। इससे पहले सीरीज़ में लगाना है, ओके। कुछ भी रिपेयर करोगे पावर सप्लाई के अंदर आ कुछ भी रिपेयर करोगे तो फर्स्ट प्रेफरेंस आपको क्या देना है? सीरीज टेस्टिंग, ओके। हमने सीरीज़ पे लगाया, हमने चार्जर ऑन किया, वहाँ पे लाइट चालू हुआ था सीरीज लैम्प, ओके। आपको खट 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 आवाज़ नहीं आ रहा है, फ़ैन देखो फ़ैन रोटेट हो रहा है, ओके। अब ध्यान से सुनो, अभी आपको कोई भी साउंड सुनाई दे रहा है? नहीं सुनाई दे रहा है। यहाँ पे देखो एक एलईडी भी ग्लो हो चुका है, जैसा कि इसका आउटपुट वोल्टेज 67.4 और 67.4 भी आ चुका है, ओके। इसका मतलब है ये चार्जर एकदम परफेक्टली रिपेयर हो चुका है। अब हम इसे फाइनल टेस्ट करेंगे, ठीक है। उसके लिए मैं एक कैप लगा लेता हूँ, ओके, ठीक है। अब इनसे फाइनल टेस्ट लेने वाले हैं, ओके। फाइनल लोड टेस्ट लेने वाले हैं, ठीक है। मैंने यहाँ से पैरेलल सीरीज से निकाला, पैरेलल में डाला, यहाँ पे मैंने बैटरी टर्मिनल ऑन किया, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा वोल्टेज 51 वोल्ट, ओके। अब देखो मैं ये ऑन कर रहा हूँ, ऑन किया, यहाँ पे लाइट ग्लो हुआ, फ़ैन रन हुआ, यहाँ पे देखो आउटपुट करंट देखो, ओके। 67.1 वोल्ट शो कर रहा है, 4.72 एम्पियर का करंट लोड है, मतलब हमारा ये चार्जर परफेक्टली रिपेयर हो चुका है, ओके। वीडियो पसंद आ रहा होगा तो उसके लिए लाइक कीजिए, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने के लिए थैंक यू, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए।